ये सब पोको और रेडमी का फ़ोन जो होता है ना, ये सब जो यूज़र यूज़ करते हैं वही जानता है ये सब लेके क्या मुसीबत में आ गया है वो लोग। तो जितने सारे पोको और एमआई का फ़ोन है, ज़्यादातर फ़ोन में एक ही प्रॉब्लम है, किसी का कैमरा ऑन नहीं हो रहा है, किसी का में साउंड नहीं आ रहा है, हाँ किसी का फ़ोन डेड हो गया है, इसमें नेटवर्क नहीं आ रहा है। जितने यूज़र ये वीडियो को देख रहे हैं, आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ होगा। तो इसी फ़ोन का भी प्रॉब्लम है, इसमें साउंड नहीं है। एक कस्टमर लेके आया था, उनको कहना कि ऑटोमेटिक साउंड छोड़ दिया। तो चलिए इस फ़ोन को आज हम ठीक करते हैं। ये देखिए, ये फ़ोन का वीडियो भी चल रहा है और साउंड भी देखिए फुल है साउंड, लेकिन कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। देखिए कुछ भी साउंड नहीं है इसमें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे देखिए किसी प्रॉब्लम के लिए प्रॉब्लम होता है। लोग वीडियो को देखते रहिए, पूरा स्किप मत कीजिएगा। और आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हुआ है तो बेझिझक हमारे शॉप में आ सकते हैं, साथ साथ तुरंत कर देंगे ये काम। साउंड इशू हो या कैमरा इशू हो या नेटवर्क इशू हो या डेड हो गया हो, तो ज़्यादातर प्रॉब्लम एक ही रीज़न से होता है, इसका सीपीयू ड्राई हो जाना से होता है। तो चलिए इस फ़ोन को भी हम आज रिपेयर करते हैं। और इसका पहले इसको बैक पैनल को खोलना पड़ेगा, थोड़ा हीट कर लीजिए और बैक पैनल को पहले खोल लीजिए। हमने बैक पैनल को उठा लिया और जितने सारे स्क्रू वगैरह है उस सारे स्क्रू को खोल लेंगे और इसको मदरबोर्ड को निकालना पड़ेगा, तब जाके ये प्रॉब्लम ठीक होगा। निकालने से नहीं होगा, मतलब आप मदरबोर्ड को निकालोगे, बाद में इसको सीपीयू को रिबल करना पड़ेगा। तो पहले देख लेंगे हम। 99% प्रॉब्लम सीपीयू रिलेटेड ही होता है। ये रेडमी नोट 10 प्रो है और नोट 10 में भी होता है, X3 में होता है, X3 प्रो में होता है, 9 पावर में होता है, 9 प्राइम में होता है, M3 में होता है। जितने सारे लेटेस्ट एमआई का फ़ोन है यही प्रॉब्लम ज़्यादातर है। आप सर्विस सेंटर लेके जाओगे तो उन लोगों का कहना है कि मदरबोर्ड चेंज कर लो, फिर 6 महीना चलेगा, फिर सेम प्रॉब्लम में आ जाएगा। इसका सॉल्यूशन है कि आप सीपीयू एक बार अच्छी शॉप में रिवॉल्व करवा लीजिए और सेट रनिंग हो जाएगा तो ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा। तो चलिए इस फ़ोन को हम खोलते हैं। खोलने के बाद इसका साइड रिंग को खोल लीजिए, नहीं तो ये मदरबोर्ड नहीं निकलेगा। तो जितने सारे मेरा व्यूअर्स है उन लोगों का कहना है कि आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को सपोर्ट मिलेगा तब जाके हम वीडियो बनाएंगे, नहीं तो मोटिव नहीं मिलता। आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जितने सारे नया वीडियो आएगा आप लोगों के पास मिलता रहेगा। तो चलिए हम धीरे धीरे मदरबोर्ड को निकाल लेंगे। और निकालने के बाद एक काम कीजिए, जब भी आप सीपीयू रिबल का काम कीजिए, लेंस वगैरह का सब खोल लीजिए, क्योंकि लिक्विड वगैरह लग सकता है। लिक्विड लग जाने से लेंस ख़राब हो जाएगा। और जो भी टेक्नीशियन भाई देख रहे हैं वीडियो को, उन लोगों का कहना है कि आप जिस कस्टमर का काम कीजिए, आपको नॉलेज है ये सब काम में तभी कीजिए, नहीं तो मत कीजिए। जहाँ पे काम होता है वहीं पे लेके आ जाएगा। तो चलिए इस फ़ोन को हम एक बार स्पीकर को भी चेक कर लेंगे, स्पीकर सही है कि नहीं। ये दोनों तरफ स्पीकर होता है, डुअल स्पीकर होता है, एक सामने होता है एक पीछे होता है।
ऊपर नीचे दोनों जगह ही इसका रिंगर साउंड निकलता है। तो ये देखिए बीपते रहे, मतलब इसका स्पीकर ठीक है। इसका कभी भी स्पीकर ख़राब नहीं, हमने तो अभी तक नहीं देखा। इतने सारे प्रॉब्लम है भाई इस सीपीयू के है। तो चलिए सीपीयू रिवॉल्व का काम को स्टार्ट करते हैं। पहले टीना को उठा लीजिए, इसके अंदर सीपीयू रहता है। ये देखिए ये सीपीयू को हम रिवॉल्व करेंगे आज। और सीपीयू रिवॉल्व करने के टाइम आप थोड़ा दिमाग को भी ठंडा रखिए, ठीक रखिए, उल्टा सीधा मत कीजिए, आराम से कीजिए काम को, थोड़ा टाइम लेके कीजिए, कस्टमर का काम बन जाए। ये क्योंकि फ़ोन एक आदमी का ओपन हार्ट सर्जरी जैसा ही है। ये मेन प्रोसेसर है, कुछ गड़बड़ी हो जाएगा तो फ़ोन पूरा डेथ हो जाएगा। और ये काम कहना चाहूँगा X3 प्रो का, जिसी भाई ने जिसी टेक्नीशियन ने रिवॉल्व किए हैं सेट ऑन नहीं हुआ। ये सब सीपीयू मेरे पास अवेलेबल है, सीपीयू चेंज हो जाएगा। आप लोग फ़ोन को भेज सकते हैं, लेके आ सकते हैं मेरे शॉप में। एक दो बार रिवॉल्व किए सेट नहीं ऑन हुआ, एक बार रिवॉल्व किया अपने फिर सेट डेथ हो गया, तो प्रोसेसर चेंज कर देने से इसका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। हमारे शॉप में इसका प्रोसेसर एमआई फ़ोन का सभी प्रोसेसर अवेलेबल है। X3 प्रो बोलिए, X3 बोलिए, मतलब 7150, 6150, 6125 जो सीपीयू लगता है सभी सीपीयू अवेलेबल है। हम सीपीयू चेंज कर देंगे। तो ये देखिए हमने सीपीयू उठाने के लिए थोड़ा स्पेस बना लिए। इसका हम सीपीयू को उठा सके आराम से। पहले पीसीबी को हम पीसीबी होल्डर में फिक्स करते हैं। और एक काम कीजिए, सीपीयू के बगल में जो रैम लगा रहता ना, उसको भी थोड़ा हीट टेप के मदद से ढक लीजिएगा, नहीं तो आपको इसका eMMC रैम भी रिवॉल्व करना पड़ेगा। हीट लगने से इसका भी बॉल ड्राई हो सकता है। अच्छे से ढक लीजिएगा रैम को भी, नहीं तो दूसरी बार रैम को भी ना रिवॉल्व करना पड़े। तो देखिए हम जैसे कर रहे हैं, टिप के मदद से पूरा रैम को गार्ड कर लेंगे। ज़्यादा हीट लगने से वो ड्राई हो सकता है, उसका बॉल मिस हो सकता है। कई बार हमने भी देखे पहले जब काम करते थे, ऐसे सीपीयू को रिवॉल्व कर दिए, फिर फ़ोन देखिएगा कि ऑटो पोर्ट में क्वालकॉम पोर्ट में चला गया, फिर रैम को रिवॉल्व करना पड़ा, फिर जाके प्रॉब्लम फिक्स हुआ। तो जब प्रॉब्लम हम फेस की करते हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, क्योंकि आप लोगों के साथ भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो। ये देखिए पूरा गार्ड कर लीजिए रैम को, ओनली सीपीयू को खाली रखिए। अब उस सीपीयू को उठा सके जैसे हम कर रहे हैं, देख सकते हैं आप। और ये सब सीपीयू रिवॉल्व वगैरह का काम जो भी प्रॉब्लम होता है हमारे साथ पास आ सकते हैं। कुरियर के थ्रू भी हमारे शॉप में मोबाइल को भेज सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपका चैनल का अबाउट सेक्शन में जाके आप इंक्वायरी कर सकते हैं, वहाँ पर दिया रहेगा, व्हाट्सएप नंबर भी दिया रहेगा, दुकान का एड्रेस भी दिया रहेगा। आप बेझिझक आ सकते हैं मेरे पास। कोई भी हार्डवेयर रिलेटेड इशू हो, सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू हो, आपका डिस्प्ले टच वगैरह का काम हो, सभी काम होता है। तो चलिए सीपीयू को हम निकालते हैं पहले।
तो कुछ लोग कमेंट कर रहे थे वीडियो में कि भाई वीडियो नहीं आ रहा है, वीडियो नहीं आ रहा है। थोड़ा काम में बिज़ी हो गए थे, इसलिए वीडियो बना नहीं पाए। अभी से कंटिन्यू वीडियो आता रहेगा चैनल में। अब लोग नया देख रहे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो पहले हम जो इस साइड में आईसी का साइड में ग्लू लगा रहता है वो पहले काटिंग कर लेंगे, क्योंकि आप लोग गौर किए होंगे जब सीपीयू उठाते हैं उसके अगल बगल में छोटा छोटा कंपोनेंट रहता है, उसमें भी ग्लू लगा रहता है। तो आईसी के साथ में आप जब आईसी को निकालोगे तो साथ में आ जाएगा। तो पहले ग्लू कटिंग करना ज़रूरी है, ओनली सीपीयू उठ सके, बाकी कंपोनेंट वगैरह पीसीबी में रह जाए। ग्लू नहीं काट करोगे तो पूरा जो ग्लू है आईसी के साथ में कंपोनेंट लेके आ जाएगा। तो कट करना ज़रूरी है। पहले कट करने के बाद हम थोड़ा पेस्ट लगा लेंगे और सीपीयू को उठाएंगे। इसी ब्लेड की मदद से सीपीयू को उठाए, अच्छे से उठता है। तो हम सीपीयू उठाने के लिए हम क्विक का DW857 DW प्लस यूज़ कर रहे हैं। इस सिस्टम से अच्छे से काम होता है, कोई दिक्कत नहीं होता। तो आईसी उठाने के टाइम आप इसका हीट 330-335 के बीच में रख सकते हैं। और थोड़ा ऊपर में घुमाते रहिए, और जब मेल्ट हो जाएगा अंदर का बॉल आपको पता चल जाएगा। तो अभी ओपनर को घुसाइए सीपीयू के अंदर, वो आराम से उठ के आ जाएगा। ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती मत कीजिए, नहीं तो ट्रैक वगैरह टूट जाएगा तो आपको दिक्कत होगा। फिर बॉल मेल्ट हो जाने के बाद ही सीपीयू को निकालिए। थोड़ा कैमरा का पोजीशन गलत जगह फिट होगा, मेरे हाथ सामने आ रहा है। धीरे धीरे ये सब वीडियो भी इंक्रीज होता रहेगा। ये देखिए सीपीयू आराम से निकल गया, कुछ भी प्रिंट मिस नहीं हुआ। तो हीट रहने के टाइम ही हम बोर्ड का जो ग्लू है और शोल्डर है, एक्स्ट्रा शोल्डर हम साफ कर लेंगे। और आईसी का भी ग्लू और शोल्डर साफ कर लेंगे। थोड़ा पेस्ट लगा दीजिए और आयरन की मदद से ये साफ कर लीजिए। जो एक्स्ट्रा शोल्डर है वो आ जाएगा आयरन में। धीरे धीरे साफ कर लीजिए पूरा, देख पा रहे जैसे हम कर रहे हैं। पीसीबी को साफ करने के बाद हम आईसी को भी साफ करेंगे। ये सब फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होता है। और एक बात, जब आप लेके जाओगे तो इन लोग सर्विस देने से इनकार करते हैं। आपका वारंटी में भी रहता है सेट, तो अभी ये लोग बोलता है कुछ ना कुछ बहाना बनाते रहता है। आपका सेट हाथ से गिरा था, ये चोट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, आपको पीसीबी का रेट दाम देना पड़ेगा। हाँ, फिर जाके हम करेंगे। 8-10 हज़ार रुपया मांगता है। तो सर्विस सेंटर वालों ने भी कुछ गलत करते हैं कस्टमर लोगों के साथ। और आप फिर से पीसीबी को चेंज करवा लोगे ना तो सेम प्रॉब्लम होगा। 5-6 महीने, एक साल बाद सेम प्रॉब्लम होगा।
देखिए कम्प्लीटली हमारा आईसी और पीसीबी टोटली साफ़ हो गया। हमारे माइक्रोस्कोप में कैमरा का सिस्टम नहीं है, इसलिए उस वीडियो दिखा नहीं पाए, स्किप कर दी। तो साफ़ करने के बाद हम आईसी को रिवॉल्व करेंगे। ये देखिए टिश्यू के ऊपर आईसी को रखिए और इनका जो नंबर है उसी नंबर का प्लेट से आप रिवॉल्व कर लीजिए। चलिए प्लेट को हम पहले साफ़ कर लेते हैं, गंदगी रहेगा तो ठीक से रिवॉल्व नहीं होगा। एक बार में काम बन जाए, थोड़ा टाइम लगे, ऐसा ही काम कीजिए, आपको एक ही काम दूसरी बार ना करना पड़े। इस पीपीडी हम 183 वाला यूज़ करेंगे। ये पीपीडी नया है, इसमें आपको दिख रहा होगा, इसमें पेस्ट ज़्यादा है। आप ऐसे रिवॉल्व करने जाओगे तो बबल बन के आपका जो बॉल होगा ऊपर आ जाएगा, आईसी में नहीं लगेगा। तो एक काम कीजिए, टिश्यू की मदद से पीपीडी इसी तरफ रहेगा, ऐसी रहेगा तो आप टिश्यू की मदद से थोड़ा जो पेस्ट है वो थोड़ा दबा के निकाल लीजिएगा। ये देखिए पीपीडी सूख गया, ये आराम से रिवॉल्व होने का लायक है। तो देखिए कुछ भी बात हम नहीं छुपाते, जो भी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं, जो प्रॉब्लम फेस करते आए हैं पहले, वो सभी आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। पूरा वीडियो को देखते रहिए, स्किप करोगे तो कुछ पता नहीं चलेगा। ये सब इंस्टीट्यूट जाओगे तो बहुत 30-50 हज़ार रुपया लेगा ये लोग ये काम को सिखाने के लिए। फिर शॉप में आओगे, आप काम करते जाओगे, बस आपका हैंड स्किल अच्छा होना चाहिए ये सब काम करने के लिए, और थोड़ा समझदारी से भी काम करना पड़ेगा। जितने सारे आप काम करते जाओगे आपका हैंड स्किल अच्छा होते रहेगा, आप बहुत सारा प्रॉब्लम को फेस करोगे और वो जो काम बन जाएगा तो ये काम कैसे हुआ, कौन पोजीशन ठीक था, क्या करने से हमको काम अच्छे से बन जाएगा हमारा काम। तो आपको बहुत सारा नॉलेज मिलता रहेगा जितने सारा आप काम करोगे। देखिए ऐसे रिवॉल्व हो गया पूरा। थोड़ा लगता है प्लेट फूल गया था, फिर से करना पड़ेगा हमको लगता है। छोटा बड़ा रहेगा तो अब दूसरी बार कर लीजिए, अच्छे से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा थिनर से साफ कर लीजिए क्योंकि पीपीडी में पेस्ट होता है, बॉल एक के साथ एक जुड़ जाएगा और तब जाके आप सीपीयू को बैठाओगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। ठीक से देख लीजिए रिवॉल्व सब ठीक से हुआ कि नहीं। ऐसे रिवॉल्व होने के बाद थोड़ा हम पेस्ट दे देंगे और हीट कर देंगे, क्योंकि आप गौर किए होंगे जब ऐसी रिवॉल्व करते हैं आप थोड़ा इधर उधर हो जाता है, तो आप थोड़ा पेस्ट दे के हीट कर दोगे तो जो बॉल है वो अपने आप जगह ले लेगा।
एक सीरियल में बॉल आ जाएगा। तो माइक्रोस्कोप में भी एक बार चेक कर लेंगे सब सही हुआ कि नहीं, क्योंकि एक ही काम दो बार नहीं करना है भाई, टाइम लगता है सब में। और बार बार आईसी को आप हीट करोगे, निकालोगे, बैठाओगे तो आईसी भी ख़राब भी हो सकता है। तो चलिए, रिवॉल्व कंप्लीट हो गया। अब हम सीपीयू को बैठाते हैं पीसीबी में। तो साफ़ सुथरा पीसीबी के ऊपर आप जिसमें आईसी बैठेगा वहाँ पर थोड़ा पेस्ट लगा दीजिए। तो पेस्ट लगा देने से आपका पीसीबी का भी और आईसी का बॉल एक साथ आराम से जुड़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो पीसीबी में भी थोड़ा पेस्ट दे देना में अच्छा रहेगा। नोज देख के आप आईसी को फिक्स कर लीजिए। पहले इसमें जो बैठने का आपका पॉइंट है वो दिया रहता है। अब जो एरो है पीसीबी में, आईसी का बैठने का जो एरो है वो सब देख लीजिए ठीक से दोनों साइड का। देने के बाद आप असेंबली की मदद से आईसी को बैठा लीजिए। देखिए, आईसी को हम एडजस्ट कर लिए। अब हम असेंबली की मदद से जैसे आप आईसी को निकाले थे, सेम टेक्निक की मदद से आपको असेंबली का नोजल को घुमाना पड़ेगा ऊपर। आईसी का चारों साइड एक जैसा हीट होना चाहिए। आपको आईसी के ऊपर पकड़ के नहीं रखना है, चारों साइड घुमाना है और एक साइड से हीट देते रहेंगे तो आईसी आराम से बैठ जाएगा। अब आपको पता चल जाएगा, जब अंदर का पेस्ट बाहर निकलते रहेगा तो आपको पता चल जाएगा कि अंदर का जो बोल्ट है वो मेल्ट हो गया और आईसी सही तरह से बैठ गया। देखिए, हमारा आईसी पीसीबी में फिक्स हो गया। अभी पीसीबी को थोड़ा ठंडा करते हैं, क्योंकि इस हीट रहते टाइम आप इसको चेक मत कीजिए, पार मत दीजिए, क्योंकि इस पीसीबी के सीपीयू का भी एक फिक्स टेम्परेचर होता है। उसके ऊपर जाएगा तो अंदर का जो आईसी का अंदर का जो कंपोनेंट है वो शॉर्ट हो जाएगा, काम नहीं करेगा, ख़राब हो जाएगा आईसी। तो पहले पूरा ठंडा कर लीजिए पीसीबी को, फिर चेक कीजिए। तो चलिए, हम मदरबोर्ड को सेट करते हैं। और इसमें जो थर्मल पैड लगा रहता है उसको भी दे दीजिए, क्योंकि इसमें हीट थोड़ा ट्रांसफ़र हो जाता है बॉडी में। नहीं तो नहीं दोगे तो जब गेम वगैरह खेलोगे तब सेट हीट होगा ज़्यादा और पीसीबी आपका जो आईसी है वो स्लो होता रहेगा। तो चलिए, इस फ़ोन को हम चेक करते हैं ऑन होता है कि नहीं और प्रॉब्लम भी ठीक हुआ कि नहीं। चलिए, चार्जिंग केबल को इंसर्ट करते हैं इसमें। ये देखिए, एमआई लोगो आ गया, उससे हमारा सेट ऑन हो गया, कि परसेंटेज भी दिखा रहा है। चलिए, ऑन करते हैं, देखते इसका प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं। इसी फ़ोन में एक और प्रॉब्लम होता है, कैमरा का इशू होता है, फ्रंट कैमरा का इशू होता है ज़्यादातर।
चलिए सेल को कम्प्लीटली ऑन होने देते हैं। ছবি দেখাচ্ছে ঠিক আছে, একটু দেরি হবে। হ্যাঁ ঠিক আছে। ये देखिए सेट ऑन हो गया पूरा। और कुछ वीडियो प्ले करके देखते हैं इसका प्रॉब्लम फिक्स हुआ है कि नहीं। चलिए वीडियो को प्ले करते हैं, देखते हैं साउंड आता है कि नहीं। तो ये देखिए आप सुन पा रहे होंगे, इसमें जो प्रॉब्लम था वो फिक्स हो गया। देखिए तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि किस प्रॉब्लम से ये प्रॉब्लम होता है। सब सेट में इसका मेन जो आईसी होता है उसको रिवॉल्व करना पड़ता है, तब जाके प्रॉब्लम ठीक होता है। तो चलिए बाकी हम इस फ़ोन को टोटली सेट करते हैं, कैमरा वगैरह को लगा देते हैं और फिटिंग्स करके कस्टमर को दे देते हैं। तो काम तो बन गया। और आप लोगों के साथ भी कुछ प्रॉब्लम हुआ है, किसी शॉप में आप दिए, ऐसा भी केस हुआ, हमने देखे बहुत सारा काम किए हैं। कस्टमर ने कुछ शॉप में दिए, वो लोग फ़ोन चालू था, साउंड नहीं आ रहा था, कैमरा नहीं आ रहा था, रिवॉल्व किए, फिर फ़ोन डेथ हो गया। तो एक ही सॉल्यूशन है, भाई ने ट्राई किए होंगे सीपीयू रिवॉल्व करने का, लेकिन हीट हो जाने से सीपीयू ख़राब भी हो जाता है और ट्रैक मिस हो जाने से भी ये प्रॉब्लम होता है, डेड हो जाता है फ़ोन। तो हमारे पास ये नया सीपीयू अवेलेबल है, आप चेंज करवा सकते हैं, आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो चलिए कैमरा वगैरह को सेट करते हैं। धीरे धीरे सब कुछ लगा देंगे और फ़ोन को फिटिंग्स कर देंगे। बैठाने के बाद आप साइड रिंग को लगा लीजिए, इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी लगा रहता है, उसको पहले लगाना पड़ेगा, नहीं तो फिंगर काम नहीं करेगा। साइड के स्विच में ही फिंगर दिया रहता है। ये सब फ़ोन, एक बात है, ये सब फ़ोन चलता है, जितना दिन चलता है वो आराम से चलता है। लेकिन ये कंपनी का एक मैन्युफैक्चर प्रॉब्लम है, सभी पोको फ़ोन और EMI फ़ोन में ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो चलिए साइड रिंग को लगाने के बाद जितने सारा स्क्रू वगैरह था हम टाइट कर लेंगे पूरा।
तो चलिए एक बार फिर से हम फ़ोन को चेक कर लेंगे फिटिंग करने के आगे। देख लेते हैं और इसका कैमरा का भी देख लेते हैं एक बार। ये देखिए बैक कैमरा आ गया और फ़ोन कैमरा भी ऑन हो गया, देख पा रहे हैं। एक बार साउंड भी चेक लेंगे। 5 मिनट ठीक है। एक बार सिपुर रिवोल्व हो जाएगा ना तो ये प्रॉब्लम आपका कम्प्लीटली ठीक हो जाएगा, लॉन्ग टाइम चलेगा फ़ोन, ये सब प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए ठीक है सब कुछ। ये रिंगर को भी एक बार चेक कर लेंगे, वो कॉल वॉल्यूम है, देखिए ठीक है। तो जितने थोड़ा स्क्रू है आप टाइट कर लेंगे पूरा और बैक पैनल को चिपका देंगे। और एक तो बात कि आप लोग व्हाट्सएप में मैसेज वगैरह करते हैं तो हम भाई काम में बिजी रहते हैं सुबह से शाम तक, 9-10 बजे के बाद फ्री होता है तब जाके रिप्लाई हम लोग देते हैं। कि आप लोग पूछते हैं कि भाई रिप्लाई नहीं देते भाई काम में बिजी रहते हैं भाई, आप लोग मैसेज करके छोड़ दीजिए, हम मैसेज में रिप्लाई दे देंगे और नहीं तो कॉल कर लेंगे। कोई भी इंक्वायरी हो, किसी भी प्रॉब्लम का, मोबाइल रिलेटेड, रिपेयर रिलेटेड इशू का कोई भी प्रॉब्लम हो पूछ सकते हैं बेझिझक, और फ़ोन को भी हमारे शॉप में भेज सकते हैं कुरियर के थ्रू। हम काम करके आपको फिर से आपका एड्रेस में कुरियर कर देंगे। मेरा शॉप के एड्रेस और हमका फ़ोन नंबर, कॉन्टैक्ट वगैरह सब कुछ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, आप चेक कर सकते हैं। चलिए हम तो ये आज का काम बन गया पूरा और बैक पैनल को चिपका देते हैं, फ़ोन को कस्टमर को दे देते हैं। थोड़ा ब्लैक पैनल चिपकाने के टाइम थोड़ा ग्लू दे दीजिए, क्योंकि पुराना जो ग्लू होता है ख़राब हो जाता है उठाने के बाद, नहीं तो डस्ट वगैरह अंदर घुसेगा। तो नया ग्लू देके चिपका दीजिएगा आराम से। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। টেস্টিং করবো না তাই তো, টেস্টিং করতে মানা করবো। টেস্টিং করা শুধু ফিল্মটা লাগিয়ে ভিডিওটা দিয়ে দিলাম।